गाइस वेरी गुड इवनिंग। अभी टाइम है 4:45 का और जस्ट मैंने शैम्पू लिया है क्योंकि मैंने आज दोपहर में तेल डाल दिया था सिर में, मुझे वॉश करने का मन करा था। तो अभी मैंने क्या लगाया, मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया है। सीरम आज नहीं लगाया है क्योंकि थोड़ा सा पसीना जैसा है। आईब्रोज को डिफाइन किया और ये न्यूड कलर की लिपस्टिक लगाई है। मैंने आज पिंक बिल्कुल भी नहीं लगाई है, तो आप लोग खुश हो जाइएगा जिसको पिंक लिपस्टिक बार बार मेरे ऊपर अच्छी नहीं लगती है। और सिंदूर लगाया बहुत दिन के बाद। बाल तो अभी गीले हैं, सूखने में टाइम लगेगा। तो इसके लास्ट में आपने देखा होगा मुझे ये लगाते हुए, तो ये पता है क्या है, ये है बॉडी क्यूपिड का बॉडी मिस्ट और इसका फ्रेग्रेंस इट इज़ जस्ट वाव। और इसके ऊपर लिखा हुआ है कुकुम्बर एंड मेलन। जो फ्लेवर है वो कुकुम्बर और मेलन है। वो एकदम फ्रूटी क्रिस्प फ्रूटी फ्रेग्रेंस है इसके अंदर, जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। मतलब मैं क्या बताऊँ आपको, इट्स लाइक वाओ, काफ़ी अच्छा है, रिफ्रेशिंग फ्रेग्रेंस है और बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे लिखा हुआ है क्या क्या चीज़ें हैं इसके अंदर, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स है, कई चीज़ें हैं इसके अंदर। और इसके अलावा इसका जो डिस्क्रिप्शन है फटाफट से बता देती हूँ। कुछ लोग ना मुझे ऐसे कहते हैं कि दीदी आप जब भी किसी प्रोडक्ट को रिव्यू करते हो व्लॉग में, तो या तो स्टार्टिंग में कर दिया करो या एंड में कर दिया करो। तो बस इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में करना शुरू किया है, तो जिसको नहीं देखना है वो स्किप कर सके। वैसे देख लिया करो क्योंकि मैं जो भी चीज़ें बताती हूँ काफ़ी अच्छी बताती हूँ और ये काफ़ी बजट फ्रेंडली भी है, इतनी ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। यहाँ मैंने डिटेल्स इसके ओपन करके रखे हैं। 349 रुपीज़ इसका सेलिंग प्राइस है और वैसे है 499 रुपीज़ जो MRP है, लेकिन 349 इज़ द सेलिंग प्राइस। ठीक है, सो ये है एकदम क्रिस्प फ्रूटी एंड फ्रेश फ्रेग्रेंस वाला बॉडी मिस्ट, बहुत ही अच्छा है। 200 ml का ये बॉटल है, काफ़ी अच्छा है। लगाते ही एकदम मस्त सी सुगंध आ जाती है। और बॉडी मिस्ट तो अब अप्लाई करना ही पड़ता है ना सबको, और अब तो गर्मियाँ आ रही हैं, तो बहुत ही ज़्यादा मस्ट हैव प्रोडक्ट है ये। और इसमें आपको बहुत सारे फ्रेग्रेंस मिल जाएंगे। इसमें है सिडक्टिव रोजी फ्रेग्रेंस है, वार्म एंड चीयरफुल फ्रेग्रेंस है। एक मिनट में आपको बता देती हूँ कौन कौन से फ्लेवर्स हैं इसमें। काफ़ी सारे फ्लेवर्स हैं, तो आपको जो भी अच्छा लगे आप बाय कर सकते हो। और प्रोडक्ट सच में बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो ये साइट्रस करके है, साइट्रस लव बॉडी मिस्ट वार्म एंड चीयरफुल फ्रेग्रेंस। इसके अलावा है क्रिस्प फ्रूटी फ्रेश जो कि मेरे हाथ में है, ये है कुकुम्बर एंड मेलन। और इसके अलावा है सॉफ्ट स्वीट एंड सिडक्टिव वनीला बॉडी मिस्ट। और इसके अलावा है बॉडी क्यूपिड मिंट एंड टी ट्री बॉडी मिस्ट हाइड्रेटेड कूलिंग लॉन्ग लास्टिंग फ्रेग्रेंस। इसके अलावा है बॉडी क्यूपिड पिंक लोटस बॉडी मिस्ट, यानी कि लोटस फ्लेवर में भी है। और इसके अलावा है फ्लोरल फ्रेग्रेंस में लेवेंडर बॉडी मिस्ट। तो बहुत ही अच्छे हैं बॉडी क्यूपिड के जो जितने भी बॉडी मिस्ट हैं काफ़ी अच्छे हैं। तो मैंने तो फिलहाल ये वाला यूज़ करना शुरू किया और काफ़ी अच्छी फ्रेग्रेंस है। ये तो आपको तभी पता चलेगा क्योंकि इसमें तो आपको मैं कैसे इसकी फ्रेग्रेंस दिखाऊँ लेकिन काफ़ी सूदिंग है, मज़ा आ गया मुझे ये लगा के। तो अब मैं हमेशा इसको लगाने वाली हूँ। वैसे भी समर्स आ रहे हैं और धीरे धीरे जब ये फिनिश हो जाएगा तो मैं इसके सारे जितने भी फ्लेवर्स मैंने आपको जितने भी इसमें वेरिएशंस बताए सारे यूज़ करके देखने वाली हूँ। तो चलिए फिर इस प्रोडक्ट के बारे में तो बता दिया। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी डिटेल मिल जाएंगी, सारे बाइंग लिंक मिल जाएंगे। बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, काफ़ी बजट फ्रेंडली है। और चूँकि काफ़ी ज़्यादा नेचुरल फ्रेग्रेंस है, इट्स लाइक जैसे मैंने बताया ना फ्रूटी स्मेल है। यहाँ लिखा हुआ है स्टे फ्रेग्रेंट ऑल डे लॉन्ग विद कुकुम्बर एंड मेलन बॉडी मिस्ट रिफ्रेशिंग एंड इरेस्टिबल। और कैसे यूज़ करना है, स्प्रे द मिस्ट डायरेक्टली ऑन योर स्किन फोकसिंग द नर्व पॉइंट, अप्लाई इट एज मैनी टाइम्स एज रिक्वायर्ड, यानी जितनी बार आपको ज़रूरत है आप लगा सकते हो। और काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स हैं, सारी डिटेल्स यहाँ बैक साइड पे लिखी हुई हैं। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए ये कुकुम्बर और ये मेलन बना हुआ है, देख सकते हैं आप। फोकस तो काफ़ी अच्छा है, आप ट्राई कर सकते हो और काफ़ी बजट फ्रेंडली भी है। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। आप एक चीज़ आप मेक श्योर कर लीजिए आपके माइंड में कि अगर मैं आपको कोई भी चीज़ बताती हूँ ना तो उसके पीछे मेरी काफ़ी सारी रिसर्च होती है और काफ़ी सारा एक्सपीरियंस होता है मेरा। मतलब जब मैं देख लेती हूँ कि बहुत सारे लोग इसे यूज़ कर रहे हैं और ये चीज़ सच में अच्छी हो सकती है, इसके इंग्रेडिएंट्स जो हैं सेफ़ हैं और फ्रेग्रेंस तो सच में इट्स वाओ, बहुत ही भीनी सी एकदम क्या बोलूँ, बहुत अच्छी फ्रेग्रेंस है। तो आप लोग ट्रस्ट कर सकते हैं। और जब भी कभी मैं किसी चीज़ को रिव्यू करती हूँ तो कई सारे क्वेश्चन भी उठ रहे हैं, मतलब इस टाइप के कि आप तो जो है ऐड कर रहे हो। ये कोई ऐड नहीं है गाइस। अगर हम लोग इस प्लेटफॉर्म पे परफॉर्म कर रहे हैं
तो जो प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, कंपनीज कैसे बताएंगी कि वो कोई अच्छी चीज़ जो है मार्केट में लॉन्च कर रहे हैं या कोई चीज़ लॉन्च हुई है, वो कैसे पता चलेगा आपको? यूट्यूब के थ्रू या फिर टीवी के ऐड के थ्रू। तो इसमें कोई बुराई नहीं है गाइस, आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा है बाय करने के लिए, आपको सिर्फ हम लोग नॉलेज देते हैं कि भाई ये चीज़ अच्छी है। आप चाहें तो ये जो रिव्यू पार्ट होता है इसको स्किप भी कर सकते हैं, नहीं देखना है तो, और जिसको इंटरेस्ट है वो देख भी सकता है, क्योंकि चीज़ें तो मैं बहुत अच्छी बताती हूँ। अगर आप नहीं देखेंगे तो किसी दिन कोई अच्छी चीज़ आपसे मिस हो जाएगी। तो ये हुई बॉडी मिस्ट की बात, बहुत ही बढ़िया वाला बॉडी मिस्ट है। चलिए फिर, अब मैंने स्किन को तो मॉइस्चराइज कर लिया है, अब मैं ज़रा मेरी बॉडी को भी मॉइस्चराइज कर दूँ विद दिस। ये मैं मेरा बॉडी बटर लगा रही हूँ, वही जो मैं आपको बता चुकी हूँ पहले। काफ़ी अच्छा है और इसकी जो स्मेल है इट्स लाइक कॉफ़ी की तरह है। तो बहुत ज़रूरी होता है कम से कम 2 बार दिन में अपने हाथ पाँव को मॉइस्चराइज़ करना। जैसे आप आपके फेस की केयर करते हो वैसे ये सब भी करना चाहिए। क्योंकि आजकल मुझे ना बड़े अजीब अजीब से कमेंट्स भी आ रहे हैं, जैसे कि कुछ लोग लिख रहे हैं आप तो रूटीन ही दिखाते रहते हो इसलिए लोग बोर हो रहे हैं, वॉच नहीं कर रहे। ऐसा बिल्कुल नहीं है यार, मैं अपने ब्लॉग्स के थ्रू भी काफ़ी टिप्स देने की कोशिश तो करती हूँ। अब देखो, अभी मैंने आपको एक टिप दे दिया कि भाई हाथ पाँव पे जो है रोज़ दिन में 2 बार बॉडी लोशन लगाना चाहिए। आप लाइव इफेक्ट देख लो, लाइव देख लो, आपके सामने लाइव है, शाइन करने लगी है स्किन। तो इतना तो ज़रूर करना चाहिए। चलिए मैं आराम से बैठ के लगा लेती हूँ, मेरे बालों को थोड़ा सा ड्राई कर लेती हूँ, फिर आपसे फिर से बात करती हूँ, ओके? और एक थोड़ा सा छोटा सा एक काम भी करना है तो वो भी कर देती हूँ। चलिए गाइस, मेरे बाल सब सूख चुके हैं क्योंकि अभी 7 बजने वाले हैं, विवेक बच्चों को लेने गए हैं। तो मैंने सोचा चलो 2 मिनट आपसे बात कर लूँ, फिर चाय रखती हूँ, ओके? तो बस बैठ के आज काम कर रही थी। अभी डाइनिंग टेबल पे आपने मुझे बैठे हुए देखा। डाइनिंग टेबल पे मैं आज पूरा दिन ऑलमोस्ट मेरा डाइनिंग टेबल पे गया है। जब मैं नहा के आई थी और वो आपको बताया प्रोडक्ट के बारे में, बस उतनी ही देर के लिए मैं डाइनिंग टेबल से हटी हूँ, बाकी पूरा टाइम डाइनिंग टेबल पे थी। बहुत ज़्यादा बिजी थी आज मैं। तो बस ऐसे हैं, अभी चाय वाय बनाएंगे, उसके बाद मुझे विवेक के साथ बाहर जाना है। वैसे भी बहुत सारे लोग ऐसे कहते रहते हैं कि आपके ब्लॉग तो घर के आ रहे हैं, घर के आ रहे हैं। अब घर के आएंगे ना, ऑब्वियसली बच्चे स्कूल गोएंगे तो घर के ही ब्लॉग आएंगे ज़्यादा। लेकिन आज एक भाभी ने ना हमारे लिए कुछ बनाया है तो वहाँ लेने के लिए जाएंगे बस। और अभी मैं जा रही हूँ चाय रखने, तो ऑब्वियसली चाय शेयर होगी आपके साथ, बिकॉज आप लोग को यहाँ मेरे घर की चाय बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ थोड़े कपड़े वपड़े रखे हैं और बाहर का वेदर दिखा देती हूँ। तो ये देख लीजिए, अजान चल रही है। ठंडक हो जाती है इस टाइम पे काफ़ी। अभी गर्मी शुरू नहीं हुई है वैसे। मुझे पता है आप लोगों को शाम की चाय बहुत बढ़िया लगती है मेरे घर की, इसलिए मैं कोशिश करती हूँ आपको हमेशा दिखाने की। तो चलिए फिर चाय वाय बना लेते हैं, पी लेते हैं। फिर मुझे और विवेक को बाहर भी जाना है, जैसे मैंने आपको बताया थोड़ा काम है। आज मैं थोड़े से अलग स्टाइल में चाय बना रही हूँ, देखो। और विवेक बहुत कम चाय पीते हैं, आजकल मना कर देते हैं, पर आज हाँ बोल रहे हैं। और यहाँ ना मैं किचन के कपड़े वगैरह तह लगा के रख देती हूँ, क्योंकि बार बार हैंडी रहते हैं ना, ज़रूरत पड़ती रहती है। बहुत जल्दी यहाँ पे शेल्फ बनवाऊँगी, जो मैंने आपको बताया था ना कि मुझे शेल्फ बनवानी है। थोड़ी सी वक्त की कमी हो जाती है यार, और कुछ नहीं। अदरक वदरक सब ख़त्म हो गया है, तो लेके आना है सब कुछ। लाइट तो ऑन होनी चाहिए ना शाम को घर में, बहुत अच्छा सा लगता है। जितनी आप लाइट्स चलाओगे आपके ज़िंदगी में भी उतनी लाइट्स आएंगी, मेरा ऐसा मानना है। और ये देखिए कितनी अच्छी लाइट आती है इस लैम्प की, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये लैम्प। रूम है ना थोड़ा सुंदर सा लगने लगा इस लैम्प के आने के बाद। चलिए फटाफट चाय छानते हैं, बाहर निकलते हैं।
पूछीज। ओह माय गॉड, बंद कर। कपड़े बदल लिए हैं मैंने और मैं जा रही हूँ अभी बाहर। जिस फ्रेंड के यहाँ पे जाना था, प्रिशा के फ्रेंड के यहाँ पे पलीता कुछ उन्होंने बनाया हमारे लिए, वो लेने के लिए जा रही हूँ। फिर आने के बाद बनाऊंगी ज्वार की रोटी, क्योंकि पलीता के साथ ज्वार की रोटी बहुत अच्छी लगती है। तो और लिपस्टिक ज़रा सी डार्क कर ली मैंने, क्योंकि मुझे कलर बहुत अच्छा लगता है। ये पिंक भी नहीं है, रेड भी नहीं है, बीच का शेड है। तो बाल बाल काट लेती हूँ। चलिए फिर चलते हैं, वो लेके आते हैं पलीता, थोड़ा घूम के भी आते हैं इस बहाने। मैं बच्चों को भी ले जाने के लिए बोल रही थी, लेकिन दोनों बोल रहे हैं हमें पढ़ना है। देखते हैं वो आते हैं कि नहीं। चलो फिर चलते हैं। मेरा पर्स ले लिया है मैंने, जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, सरोजनी नगर मार्केट वाला है। तो अच्छी लग रही है, थोड़ी सी डार्क कर लो ना, अच्छा लगता है। फेस का ना कितना कलर चेंज हो जाता है, मतलब वो लुक चेंज हो जाता है। आप लाइट कलर की लिपस्टिक लगाओ तो अलग तरह का अच्छा लगता है, डार्क लगाओ तो लुक अलग क्रिएट हो जाते हैं। चलिए देखते हैं ये लोग क्या कर रहे हैं। उनको बोलती हूँ चलने के लिए। अंधेरा, किसका फ़ोन आ रहा है? ये देखिए कैसे पड़े हुए हैं, पड़े हुए हैं सब। ये कैसे वाले हाई हो रहे हैं ज़मीन पे पड़ के हाई हो रहे हैं। चलो चले, चलो। आने के बाद मुझे और भी काम है। मतलब मैं आई ना, बच्चों को लेके जाना है, बिठा दिया। फिर मैं सर से मतलब आके बैठे, मुझे चलो तो फिर चलो, लेट हो रहा है। मैं सर से पूछा सर और आते आते हम लोग कुछ लाए हैं इन लोगों के लिए। क्या लाए हैं प्रिशा? समोसे, समोसा गुलाब जामुन। एक जगह का इसको समोसा बहुत पसंद है, तो वहाँ से हम लोग क्रॉस हो रहे थे, चलो ले चलते हैं। और हाँ, एक चीज़ शेयर करनी है प्रिशा, तुम्हें भी बता देती हूँ, साथ साथ सुन लेना। जहाँ से मैंने समोसे खरीदे ना गाइस, वहाँ पे मैं ऐसे ही बाइक पर बैठी हुई थी, विवेक ले रहे थे। अचानक से एक लड़की आई, आके बोलती है रुचि मैम। ओह माय गॉड, अच्छा लगा। मेरी सब्सक्राइबर थी, उनका नाम था, मैं नाम भूल गई। एक मिनट, नाम क्या था उनका? ममता, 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 ममता नाम था। मुझे आके बोली रुचि मैम, इतना अच्छा लगा, माय गॉड। क्लिक द फोटो। नो, बट वो यहीं रहती है, तो दोबारा से मैं एक्चुअली आज उनकी बेटी को ना चॉकलेट देना भूल गई। उनकी छोटी सी डॉटर थी उनके हाथ में, तो सॉरी ममता, मैं कल होपफुली आके आपको चॉकलेट ज़रूर दूंगी आपकी बेटी के लिए। आज मैं भूल गई। मतलब इतनी अच्छी फीलिंग थी ना, मैं वहाँ पे खड़ी हूँ दुकान के बाहर, और अचानक से कोई आके बोलता है रुचि मैम, इतना अच्छा लगा ना प्रिशा। चलो आपको समोसे दिखाती हूँ जो मैं लाई हूँ, गर्मा गर्म समोसे। और ये है साथ में चटनी, तो हम अभी ये एंजॉय करेंगे। और फिर मैं बनाऊंगी ज्वार की रोटी उसके साथ, पलीते के साथ। पल गुलाब जामुन है, 2 वीक एक मेरा। वाली जो फीलिंग होती है ना, ये बहुत अच्छी होती है जब कोई सब्सक्राइबर मिलता है ऐसे और इतनी इज्जत देता है ना, बहुत अच्छा लगता है। और इतनी मैड हूँ मैं कि उनके गोदी में छोटा सा बेबी था और मैं बिल्कुल भूल गई उसको चॉकलेट लेके देना। बाजू में ही शॉप थी, मैं चाहते मतलब याद रहता तो मैं दे सकती थी, भूल गई पता नहीं कैसे। अब कल मैं जाऊँगी, उनकी शॉप है एक्चुअली जहाँ से मैंने समोसे लिए, उसके सामने उनकी बर्तनों की शॉप है। तो उन्होंने पता इतनी प्यार, इतनी इज्जत दी ना मुझे, 5 मिनट में उन्होंने दुनिया भर की इज्जत दे डाली और उनके हस्बैंड से भी मिलवाया, बहुत अच्छा लगा। तो ऐसा लगता है रियल सक्सेस है ये, बहुत ही अच्छा लगा। तो एक्चुअली ये समोसे हम क्यों ले आए, वैसे तो मैं ज्वार की रोटी बनाने जा रही हूँ, लेकिन मैं इसलिए ले आई, प्रिशा को बहुत पसंद है ये समोसे। और आज काफ़ी टाइम के बाद हम वहाँ से निकल रहे थे, तो फिर प्रिशा के लिए ले लिए। और गुलाब जामुन अभी को बहुत पसंद है, तो चलिए फिर एक समोसा तो बनता है, मेरे को भी खा लेती हूँ, फिर बनाती हूँ ज्वार की रोटी। तो खा पी लिया हम लोगों ने। अब यहाँ बैठ के खाया था तो ऑब्वियसली थोड़ा सा गिर जाता है ना नीचे, तो मैं तुरंत ही बस इस तरह से झाड़ू लगा देती हूँ, क्योंकि नहीं तो चींटियाँ वगैरह आ जाती हैं। और मेरा थोड़ा सा आजकल गला ख़राब है, इसलिए वॉइस ओवर में आपको अजीब सी आवाज़ मिलेगी, गला बैठ गया है मेरा। दवाई खा रही हूँ मैं, देखिए जल्द मुझे आराम भी हो ही जाएगा।
प्रिशा का भी रूटीन है, जब वो सोने के लिए जाती है उससे पहले अपना फेस ज़रूर वॉश करती है। और आजकल समर्स हैं तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, समर स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये वही चारकोल वाला फेस वॉश यूज़ करिए जिसके बारे में आपको मैंने बताया भी था, और आपको पता ही है कि प्रिशा काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही है, और इसको यूज़ करने से प्रिशा की स्किन पे काफ़ी फ़र्क पड़ा है। आप देख ही रहे होंगे, काफ़ी फेयर भी हो गई है वो, और उसको एक्ने पिंपल्स का प्रॉब्लम भी दूर हो गया है। तो ये वाव का चारकोल फेस वॉश है, इसका मैं रिव्यू कर चुकी हूँ, आप लोग देख चुके होंगे। तो रात को ना ज़रूर से मुँह धो के सोना चाहिए, सभी को बोल रही हूँ, चाहे कोई भी है। ये देखिए बहुत फ़नी स्टाइल में धो रही है, मुझे देख के हंसी आ रही है जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, और ये जब वॉइस ओवर जा रहा है उस टाइम पे थोड़ा सा मेरा गला भी ख़राब है। तो बस इस तरह से देखिए, मेरी तरह वो भी रात को मुंह धो के सोती हैं, और ये एक बहुत अच्छा रूटीन होता है। टीनेज बच्चे जो हैं इस तरह से मुंह धो के सोएं तो थोड़ा एक्ने का प्रॉब्लम दूर हो जाता है, क्योंकि टीनेज में वैसे भी एक्ने का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहता है, सभी मदर्स को पता होगा। तो यहाँ पर मैं बिस्तर वगैरह लगा रही हूँ। आज मैं और प्रिशा नीचे सोने वाले हैं और विवेक और अभी ऊपर सोने वाले हैं। हम लोग ऐसे ही करते हैं, कई बार हम माँ बेटी सो जाते हैं, ये बाप बेटे सो जाते हैं, और कई बार मैं और प्रिशा ऊपर सो जाते हैं और विवेक और अभी नीचे सो जाते हैं। और अब तो क्या है ना यार, इस रूम में एसी लग चुका है तो सब इसी में ही सोते हैं, और वैसे भी हमारे घर में कोई दूसरे रूम में नहीं सोता है। और ये चीज़ के लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कोई क्वेश्चन ना उठाए, क्योंकि अभी बच्चे डरते हैं, दोनों डरते हैं, और ये घर काफ़ी बड़ा है, रूम भी बिल्कुल अलग अलग है, इंटरकनेक्टेड रूम भी नहीं है, तो इन दोनों को थोड़ा सा डर लगता है, तो साथ में सोना पसंद करते हैं। तो कोई बात नहीं, सो के वो लोग डरने नहीं चाहिए यार, रात को डरेंगे तो कैसे सोएंगे आराम से, सुबह उनको स्कूल जाना होता है तो ऑब्वियसली। तो बस अब रात को मेरे सोने की तैयारी हो गई है, और व्लॉग को एंड करने का टाइम भी बस आ ही गया है। इससे ज़्यादा बातचीत में नहीं करूँगी, नहीं तो आप लोग भी बोर हो जाएंगे। तो कैसा लगा व्लॉग, लाइक ज़रूर करना जैसा भी था। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। गुड नाइट। लाइट्स ऑफ कर रही हूँ मैं, और खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। चलिए अब मैं सो जाती हूँ। बाय बाय।